Hey guys, welcome to my new car vlog part 2. So now we're gonna do a puja. Huh? मम्मी से झोला ले लो अभी मम्मी पापा यहाँ पूजा करेंगे नहीं मम्मी करेंगी हाँ मम्मी तक तुम कर लो चलिए बिट्टू वीडियो वीडियो रहने दो ओम पित्रा पित्वा सर्वावस्थांगत्वा यस्मरेत पुंडरीकाक्षवाय पुंडरीकाक्षनादो ओम पुंडरीकाक्षनादो ओम केशवाय नमः नारायणाय नमः माधवाय नमो नमः हस्तं प्रक्षाल्य यजमानमानकं तिलकं कुर्यात् तिलकस्तु महत्पुण्यं पवित्रं पावनासनं महापदाहरतो नित्यं लक्ष्मीः तिष्ठति सर्वदा ॐ विद्यावन्दनं लक्ष्मीवन्दनं रूपं देहि जयं देहि यशो देहि दिशो जहि हरसङ्कल्पः हाथ में जल रखना है बोलिए विष्णु नहीं हाँ डाल लीजिए एक बार वो हाथ में जल रखना बोलिए विष्णु विष्णु पुण्य क्षेत्रे महाराष्ट्रे सानगठाना दिक्कत नगदे नदी कावल बिल्डिंग नगर मध्ये विमराल बिल्डिंग शीघ्रमध्ये वातावताय गुरुवातामतायां शुभनक्षत्रे शुभयोगे शुभकर्णे शुभचंद्रे शुभसूर्य गोत्रोत्पन्नाहम् ले लीजिए अपना नाम बड़ी श्रुति स्मृति वेदों शास्त्रों पुराणों फल प्राप्ति पूर्वक कायिक वाचिक मानसिक क्लेश निवारण अर्थम श्री महालक्ष्मी कृपा आशीर्वाद प्रसादेन मम मनोकामना परिपूर्ण अर्थम मम वाहन संबंधी वाहन पूजन निमित्त संकल्प अहम करिष्ये ओम देवता वातो देवता सूर्यो देवता चंद्रमा देवता वसवो देवता रुद्रा देवता विद्या देवता मरुतो देवता विश्वे देवा देवता बृहस्पति देवतेन्द्रो देवता वरुणो देवता ओम सद्यो जातं प्रपद्यामि सद्यो जाताय वै नमो नमः भवे वैनादिवश्यमानोत्वाय नमः वामदेवाय नमो ज्येष्ठाय नमः श्रेष्ठाय नमो रुद्राय नमः ओम मंगलम भगवान विष्णु मंगलम कुटिजा मंगलम पुंडरीकाक्ष मंगलाय तनोरे देवलवनं देवादालावलं चन्द्रवलं देवा लक्ष्मीदेवस्वामी नावस्तेषां जयस्तेषां कृतस्तेषां प्रयाजा येषां निवृश्यामो यदेस्तो जनार्दनमङ्गलं भगवान् विष्णुमङ्गलाय तनो हरिः ॐ सहस्राशीरिका गुरुकः सहस्राक्षः सहस्रपाद सभूमिगुरुमा पुरुदेवेदं सर्वजर्भूतं दशवादिम्मा नामशेषादेनातिरोहतिः ओम श्री महालक्ष्मी नमः ओम श्री महालक्ष्मी नमः श्री महालक्ष्मी देव्ये नमः श्री सिद्धिविनायक देवताभ्यो नमो नमः श्री सिद्धिविनायक देवताभ्यो नमो नमः गंधक्षपाणी समर्पयामि श्री सिद्धिविनायक देवताभ्यो नमो नमः So I'm not sure if we're done with the puja, but let's see. So I'm actually out and look. So
sounds like a puja in which we lit up a diya in a plate with a lot of turmeric powder and red powder, and then we just move it round and round by saying one ending prayer. So let's see. ओम धूरहिदोवन्दं योस्मान् धूरोदितं धूर्वजं वयं धूर्वामहादेवानामचिगणिमं सूर्यं धूपं समर्पयामि सिद्धिविनायकदेवताभ्यो नमो नमः दीपं दर्शयामि ओम चंद्रमा मनसो जातचक्षुः सूर्यो जाता सोत्ताद्वायसप्राणसमकालनिर्जातों दीपज्योति परब्रह्म दीपज्योतिजनाग्ना दीपद्वयं पूजा दिवसे सोमक्रोधकल्याणमारोग्यं धनसम्पं भक्तिविनाशाय दीपज्योति नमस्ते दीपदेवताय नमो नमः आवाहयामि स्थापयामि पूजाराधे गन्धर्च पुष्पाणिं समर्पयामि रूपं दीपं समर्पयामि श्रीसिद्धिविनायकदेवताभ्यो महालक्ष्मी नमो नमः The flowers now. Hi, Mama. So now we're gonna put the flower garland on our card. Look. नारियल आई So that